India. So I said that wildlife, tiger reserves of India, we are going to see tiger reserves of India. And as I said that there are how many? 50 tiger reserves. How many? 50. 50 tiger reserves. Out of those 50 tiger reserves, already we have done 29 are, I said that, national parks itself, which is coming in the name of what? National parks. So I said like, I told you, in the 1972 we have a Wildlife Protection Act, and in 1973 there is a project Tiger has been started. Which Tiger has been started? Project Tiger has been started. It is killer for protecting the tigers in India. Thereafter, the Prime Minister of India has constituted, and I said that, Tiger Task Force. He constituted, I said that, Tiger Task Force, ki how to preserve and conserve in better manner along with management of tiger reserves. So inhone recommendation diya, they have given what? They have given what? I said that recommendation. I said Wildlife Protection Act 1972. It is for the protection and preservation of all the flora and fauna, especially fauna. And Tiger Project Tiger Camp in India established during 1973. And then there is a coming of Tiger Task Force, and they have recommended, or uski wajah se there is a Wildlife Protection Act 2005 amendment. Which one? What happened? So unhone Wildlife Protection Act 2005 mein kya kiya? Amendment. So 1972 and thereafter 2005 mein it has been amendment on the recommendation of what? And they established, I say, they established NTCA, National Tiger Conservation Authority. They have established what? Established National Tiger Conservation Authority. It is clear? And it is in a statutory body. It is what? Which body? So they have amended on the basis of the law, they have created what? NTCA, National Tiger Conservation Authority. Understood it? And it is coming under Wildlife Institute of India. It is, I said that, autonomous. So who is the head of this? Understood? Autonomous body. Who is Wildlife Institute of India at Chandramani, Dehradun? Yes. And iske under mein kaun aa raha hai? Yes, tell me. National Tiger Conservation Authority.
and its role is to manage the tiger reserves. What I said that? Manage the tiger reserves. Clear? Understood it? Again I said that Wildlife Protection Act 1972, we have, yahi hamara sabse pehla bana, aur isme we have to preserve, aur uske basis pe we have created 1973 mein which one? Project? Tiger. And thereafter, we have been able to find in the world, the population of tiger is decreasing drastically. And then, we have established one, I said that what? Tiger Task Force. And the Tiger Task Force ne recommend kiya ki there should be, I said that, protection in the different manner for the, I said, which one? Tiger. Or iski wajah se Wildlife Protection Act 1972 mein 2005 ke roop mein laya gaya waha pe amendment ke form mein. Yes, it has been brought in the form of amendment. And then what has been, one statutory body has been established and its name is what? National Tiger Conservation Authority. Can you remember in your mind? And it is working under what? Wildlife Institute of India. Where it is established? Dehradun, Chandrabani. Jab Lavasna mein jaiye to aap isko bhi ghum ke aa sakte ho. Yes, Anna? Next point I said that how many tiger reserves in India, tell me? 50. Aur usme number one it is, I said that number of population dekha jaye world mein India is number one. Sabse jyada tiger kahan pe hai? If it is, I said that around 4,000 tigers in the world, how many? 4,000, not exact 4,000, it is less than this in the world. And out of this, around 2,400 tigers in India. Then you can think of what about the other parts of the world. Yes or not? So the largest amount of tigers, where it is, I said that? India. It is clear to you? So we have been able to see this one and how many tiger reserves we have? So first number pe hai Karnataka. Which one I said that? Karnataka. Karnataka. Second Uttarakhand. And third MP. Which one I said that? First one is Karnataka. Yes. Second one I said that? Uttarakhand. And third one it is? MP. Can you remember? And dhyan mein rakhein, elephant reserve mein bhi first one is? Karnataka. Understood it? Lekin kahin kahin pe Kerala it is also mentioned. So please be aware of Karnataka. Understood it? Can you remember in your mind? So National Tiger Conservation Authority. And how many tiger reserves? 50. Number of tigers, population of the tigers. अभी जो मैं बता रहा हूँ, whatever I said that rank on the basis of what? Population. Not the number of tiger reserves. So यहाँ पे WII, चंद्रबाणी, देहरादून, NTCA, and then India में around 2400 है आज के डेट में. And then you can see the other countries, what is the situation, yes? So, and in the, and which is the state wise number one, yes, tell me? Karnataka, Uttarakhand, and then MP. वैसे आपको number one ज़्यादा याद रखे, और mains में कभी लिखने के लिए आ जाए तो three rank you should know, yes? Yes, wild. Not in the zoo. So, हम लोग देखने जा रहे हैं the next, what I said that tiger reserves in India. और कई चीजें आप जानते होंगे उससे पहले. And आप लोग note भी करते रहेंगे. I said that first it is in Uttarakhand. And I expect that most of you national parks सारे याद होंगे. Yes, sir? This is your, what I said that, Dehradun, Haridwar, Rishikesh, yeh sab border pe kaun hai? Raja ji? Yaad hai aapko? Pehle yaad karne, uske baad likhenge aap. Kyunki aapko, I feel that you remember, yes? Yes, sir. And then other one I said that, Jim Corbett.
याद है आपको, दैट इज नैनीताल. और जस्ट वहीं जी नियर बाय जिम कॉर्बेट वन इट इज आई सेड दैट अमनगढ़. क्या है एक जगह अमनगढ़, विच वन? सो विच आर द थ्री इन द उत्तराखंड? राजा जी, जिम कॉर्बेट एंड व्हाट आई सेड दैट अमनगढ़. प्लीज आपके पास मैप्स हो तो आप लोग ड्रॉ भी करें, दैट विल बी गुड फॉर यू. विच आर द नेम आई सेड दैट? राजा जी. ड्रॉ करने वाला इमेज आपके लाइफ में आपको स्ट्रांगली आपको रिमेंबर करेगा. आपको भी पहले कई स्टेट्स के मैप बनाकर दिखाया मैंने, तो इस स्टेट्स का मैप बनाया और नीचे में आप दिखा दे क्या है, केवल उत्तराखंड भी ड्रॉ करके दिखा सकते हैं. सो विच आर द टाइगर रिजर्व्स? एंड अमनगढ़. अंडरस्टूड? राजा जी, जिम कॉर्बेट. यस, राजा जी गए जिम में, बॉडी वॉडी बनाया. यस, देश में अमन शांति रखने के लिए बॉडी बनाया. एंड डू यू नो दैट इन यूपी वन डिस्ट्रिक्ट इज देयर, इट्स नेम इज जॉन्डिस के ऊपर. व्हाट इज द जॉन्डिस को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हिंदी में? यस, व्हिच वन आई सेड दैट? और यूपी में ओनली वन नेशनल पार्क, व्हिच वन? सो व्हिच आर इन द यूपीएस, टेल मी. पीलीभीत एंड दुधवा. कैन यू रिमेंबर पीलीभीत एंड दुधवा? कैन यू रिमेंबर पीलीभीत एंड विच वन वी हैव सीन? यस, दुधवा टाइगर रिजर्व. याद हो गए? सो विच आर द टाइगर रिजर्व इन उत्तराखंड? राजा जी एंड अमनगढ़, जिम कॉर्बेट अमनगढ़. एंड इन द यूपी पीलीभीत दुधवा. वैसे भी टाइगर का कलर क्या होता है, पीला येलो, ऐसे याद रख सकते हैं. और आपके साथ आप दूध पिलाओगे तो वो पिएगा. पीलीभीत एंड दुधवा, कैन रिमेंबर? एंड परहैप्स ऑल ऑफ यू रिमेंबर दैट दिस इज आई सेड दैट वाल्मीकि बिहार, ऑल ऑफ यू नो? यस, वाल्मीकि. इज इट ओके? एंड इन द झारखंड विच वन? बेतला. याद होगा आपको बेतला, दैट इज पलामू. यस ना? तो उसका बेतला नाम नहीं है, उसका वहां पे रखा गया है पलामू. व्हाट डिड यू से दैट? पलामू टाइगर रिजर्व. Which tiger is it? Palamu. And then one that all of you know, it is Baksa. Yaad hai aapko? Kya nikala tha aapne? Baksa. Yaad hai Baksa? Jalda para Baksa. Goru mara. Tiger clear hai? Ab gau ke jagah usme kya hai? Baksa mein kya hai? Tiger hai. And in the West Bengal. And this is what? Famous? Sundarbans. Understood it? Perhaps आपको याद हो चुके होंगे यहाँ तक. If you are good at all this, these things after that very easy now. Which are the tiger reserves we have seen? Yes, tell me. Rajaji, Jim Corbett, Amangarh, Pili Ranka, Dudhwa, Valmiki, Palamu, Baksa, Sundarban. Is it okay? Completely okay? Yes. Now we are going towards, मेरे साथ बोलेंगे पक्के, कामलांग. क्या मैंने बोला? पक्के कामलांग. यदि पक्का काम करोगे तो अच्छी बात है. पक्का समझते हो ना, सॉलिड वर्क. ऐसा ना, कई लोग ने जानते यूपीएससी में पक्का नहीं, हाफ हार्टेड, 20% हार्टेड, 70% हार्टेड. यस, कई लोग ऐसे भी एग्जाम में देने जाते हैं, कई लोग पूरी कंप्लीटली फुल हार्टेड दोस गोस. तो काम कैसे करना चाहिए? पक्का, पक्का काम, पक्के कामलांग. और नाम भी दफा कर दिया. क्या कर दिया? चलो,
अभी फिलहाल चाहे बॉयज हो चाहे गर्ल्स हो दोनों लोगों को नाम दफा करके बैठना चाहिए पक्के कामलांग नाम दफा सो विच आर वी हैव सीन आई सेड वी हैव सीन इन द अरुणाचल प्रदेश विच वन पक्के यस कामलांग एंड दिस पक्के हैज बीन आस्क्ड परहैप्स 3 years back or something, 2 years. Pakui, I don't know. Abhi pucha gaya tha. I said, Pakke, Kamlang, and which one I said that? Naam Dafa. Yaad ho gaya? In which state? I said, Pakke kaam karo. Aur kya karo? Apne नंबर में से जो भी नंबर आप चाहते हो ब्लैक लिस्ट करना कर लें यस पक्के कामलांग नाम दफा पक्के कामलांग क्लियर उसके बाद तो बहुत सारा आप जानते ही हैं दिस इज व्हाट पहले सुनेंगे आप काजीरंगा नामेरी जितने नेशनल पार्क हैं उतने ही वो बताना है मुझे और लास्ट में एक मानस विच आर द 3 नेशनल पार्क काजीरंगा नामेरी ओरांग एंड मानस काजीरंगा नामेरी ओरांग एंड दिस इज मानस सो विच आर द टाइगर रिजर्व्स इन आई सेड दैट असम जो नेशनल पार्क्स हैं और उसमें से वन बायोस्फीयर रिजर्व ओनली यस सर असम हैज वन मोर बायोस्फीयर रिजर्व डिब्रू साइखोवा वी आर नॉट टेकिंग दैट काजीरंगा नामेरी ओरांग मानस कैन यू रिमेंबर यस व्हाट काइंड ऑफ इट अगेन मैं दोबारा बोल रहा हूं दम से जोर लगाओगे सिविल सर्विसेज में कम या हाफ हार्टेड मिजोरम हैज दाम्पा टाइगर रिजर्व विच वन आई सेड दैट दाम्पा कैन यू रिमेंबर मिजोरम हैज विच टाइगर रिजर्व दाम्पा मिजोरम हैज दाम्पा एक ध्यान में रखिएगा जस्ट लेट मी मेक इट क्लियर सो क्या बोला मैंने द फर्स्ट नेशनल पार्क्स फर्स्ट टाइगर रिजर्व्स ऐसे उत्तराखंड में क्या देखा हमने राजा जी जिम कॉर्बेट अमनगढ़ पीलीभीत दुधवा वाल्मीकि पलामू बक्सा सुंदरगढ़ अरुणाचल प्रदेश में क्या देखा पक्के कामलांग नामदफा एंड देन वी हैव सीन असम में काजीरंगा नामेरी ओरांग मानस एंड मिजोरम जोर लगाना है दम पे याद हो गया सर यस And now we are coming towards Odisha. आपका सिम कितने दिन एक्टिव होना चाहिए 7 दिन यस सर नो सो वी आर गोइंग इन टू उड़ीसा तभी आपका उड़ी बाबा सिलेक्शन की ओर बढ़ेंगे आई सेड दैट तो योर सिम शुड बी वॉट एक्टिव फॉर 7 days मीन्स एवरी वीक 7 days आर देयर सो आई सेड दैट सिमलीपाल उड़ीसा में पहले देखेंगे सिमलीपाल एंड विच वन आई सेड दैट सतकोशिया सो विच आर द टू टाइगर रिजर्व इन उड़ीसा सिमलीपाल एंड सतकोशिया यस आर नॉट सिमलीपाल सतकोशिया कैन यू रिमेंबर यस एंड आई सेड ये आप जानते होंगे क्या है अचना कमर याद होगा आप लोगों को यस सर अचना कमर दैट इज आई सेड दैट इन विच छत्तीसगढ़ एज वेल एज इन द एमपी अचना कमर पहले ध्यान से सुनेंगे यस अचानक कमर कमर किसका देखा जाता है बॉयज का या गर्ल्स का तो सीता का देखेंगे या राम का चलो चलो राम का भी देख लेना सो
हमने बोला अचना कमर कमर अचानक किसका देखा हमने सीता का किसका देखा हमने छत से देखा छत्तीसगढ़ अचना कमर अमरकंटक एंड देन विच वन वी हैव सीन उदांती सीता नदी क्या देखा हमने उदांती सीता नदी और वो किसने देखा था यही काम करता अप्सरा वाला इंद्रावती परहैप्स यू रिमेंबर इंद्रावती नेशनल पार्क सो विच आर द टाइगर रिजर्व्स इन द छत्तीसगढ़ पहले उड़ीसा में हमने क्या देखा सिम्स सातों दिन एक्टिव होना चाहिए सतकोशिया सिमलीपाल सतकोशिया एंड देन उड़ीसा यस टेल मी किलर है सिमलीपाल सतकोशिया ध्यान में रखिएगा क्योंकि आप लोगों ने अभी नेशनल पार्क और बायोस्फीयर रिजर्व भी किया है तो कुछ चीज़ें आपके क्या होंगे ओवरलैप्स होंगे अंडरस्टूड इट लेकिन 2-3 times आप घर पर रिवाइज कर लेंगे आज ही जाकर रिमेंबर दैट एंड वेरी सीरियसली यू विल नॉट गेट एनी प्रॉब्लम वेरी सीरियसली फर्स्ट नेशनल पार्क्स देन बायोस्फीयर रिजर्व्स देन मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व तीनों को सेग्रीगेट करके देयर आफ्टर कम फॉर टाइगर रिजर्व्स एंड 2-3 times तो लाइफ में आप यू विल नेवर फॉरगेट And then I say that आपको last जैसे class finish होगी उससे पहले मैं पूरा एक बार revise करा दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा घर पर भी आप कैसे करेंगे Understood it? I said हमने क्या देखा First in the Uttarakhand which are tiger river reserves धीरे धीरे बोला करें राजा जी जिम कॉर्बेट अमनगढ़ पीलीभीत दुधवा वाल्मीकि पलामू बक्सा सुंदरबन पक्के कामलांग नामदफा देन आई सेड दैट असम में काजीरंगा नामेरी ओरा मानस एंड दम्पा उसके बाद हम आगे उड़ीसा सिमलीपाल सतकोशिया अशना कमर उदांती सीधा नदी एंड इंद्रावती किसने देखा इंद्र ने देखा यस आर नॉट अब हम लोग देखने जा रहे हैं व्हाट आई सेड दैट एमपी एंड ऑल वी नो दैट माधव निकाल दो इसमें से याद है ना लिसन मी केयरफुली माधव को आपको निकालना है कैन यू रिमेंबर और एक मिनट मांडला निकालना है आपको वो प्लांट फॉसिल है यस और पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व निकाल देना है और वन वी आर इट इज क्लियर लास्ट के टू अंडरस्टूड इट सो विच आर वी आर एबल टू सी पन्ना संजय बांधवगढ़ कान्हा पेंच एंड दिस इज सतपुड़ा इज इट क्लियर क्योंकि सतपुड़ा महादेव्स पे और इसी पे क्या है स्टेन में पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व तो मैंने पचमढ़ी और वन विहार को बोला लास्ट के टू हटा दो इट इज क्लियर मांडला प्लांट इट इज अ फॉसिल ना सो टाइगर कहां से हो सकता है इज इट क्लियर एंड देन आई सेड दैट एंड पानी तो है ही नहीं दैट इफ विल गो टू इन द बुंदेलखंड रीजन शिवपुरी में प्रॉब्लम ऑफ व्हाट वाटर वहां पे कोई लोग अपना ट्रांसफर नहीं कराना चाहता यस एक तो नक्सल प्रॉब्लम नॉट नक्सल काइंड ऑफ इट वहां के लोग ही ऐसे है कि नक्सल की कमी नहीं है नो नीड टू व्हाट इज सेड दैट सो सो आई सेड दैट इसलिए माधव जी वहां पे टाइगर रहेंगे नहीं तो पन्ना संजय बांधवगढ़ कान्हा पेंच सतपुड़ा याद हो गया यस सो इट इज अबाउट आई सेड दैट एमपी परहैप्स यू रिमेंबर एंड आई हैव सेड दैट आउट ऑफ 50-29 इट इज व्हाट आई सेड दैट नेशनल पार्क इटसेल्फ इट इज क्लियर याद हो गया विच आर आई सेड दैट दिस इज पन्ना संजय बांधवगढ़ कान्हा पेंच सतपुड़ा इज इट क्लियर नाउ कमिंग टू आई सेड दैट राजस्थान राजस्थान रॉयल्स किसके हाथ में राजकुंद्रा जो भी है था ना था कि नहीं सो चलिए तो कुंद्रा ने किससे शादी किया था
साड़ी वाली से किया था? किसका, किससे किया था? चलिए, टाइगर बन के किया था ना, राजस्थान का टाइगर हूँ मैं। और उसने साड़ी वाली से शादी किया, मनी की कमी नहीं है तो रण तो करने की जरूरत नहीं उसे। यस, रण करना था लड़की से कि भाई वो मान जाए। रणथंभौर याद है ना, दोनों टाइगर, बहुत हार नेशनल पार्क्स, सरिस्का, केवला दो नहीं है इसमें, ध्यान रखिएगा, सरिस्का, यस, रणथंभौर, यस सर, टाइगर बन के रण किया कि मान जाए। और किसने किया? मुकुंद्रा, क्या बोला मैंने? मुकुंद्रा। कैन यू रिमेंबर? सो वी हैव सीन एमपी एंड वी हैव सीन विच वन आई सेड द राजस्थान। सो आप लोग जस्ट सुनेंगे, डू नॉट स्पीक। राजा जी, जिम कॉर्बेट, अमनगढ़, पीलीभीत, दुधवा, वाल्मीकि, पलामू, बक्सा, सुंदरबन, पक्के, कामलांग, नामदफा, काजीरंगा, नामेरी, ओरांग, मानस, डांपा, सिमलीपाल, सतकोशिया, छत्तीसगढ़, अचना कमर, उदांती, सीता नदी, इंद्रावती, पन्ना, संजय, बांधवगढ़, कान्हा, पेंच, सतपुड़ा। देन आई सेड यस, सरिस्का, रणथंभौर, मुकुंद्रा। इज इट क्लियर? नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स महाराष्ट्र, वेयर इट इज। आपको याद होगा नवे गांव महाराष्ट्र में, वी हैव सीन विच नेशनल पार्क आई सेड, याद होगा, नीचे से चंदोली, संजय गांधी, और उसके बाद ओपन डिफिकेशन, यस है ना, गुग्गामल, पेंच। तो गुग्गामल किया पांच जगह, इसमें नवे गांव, तो दिस इज विच, नवे गांव। तो नवे गांव में पांच जगह किया गया था पेंच, नवे गांव, पेंच, कैन यू रिमेंबर? यू नो दैट चांदनी रात कैसी होती है, व्हाट काइंड ऑफ दैट मून। So which kind of, I said that moonlight is there? Little bit light, little bit darkness. Darkness ज़्यादा रहता है, yes or not? तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? Little darkness means थोड़ा अंधेरा। क्या बोलेंगे? तो वहाँ पर the one river Tadoba and then small lake Andheri। हमने क्या बोला? Tadoba Andheri। Which one I said that? Tadoba Andheri। तो वहाँ पे चंद्रपुर district है। Which one I said that? चांदनी रात, इसीलिए बोला वहाँ पर भंडारा, चंद्रपुर, महाराष्ट्र के जिस रीजन में, चंद्रपुर, तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व। विच वन आई सेड दैट? तो नवे गांव में गए, पांच जगह किया, और कब किया? थोड़ा अंधेरा था। नवे गांव, पेंच, तडोबा अंधेरी, नवे गांव, पेंच, तडोबा अंधेरी, कैन यू रिमेंबर? नवे गांव, पेंच, तडोबा अंधेरी, क्लियर? Do you know that once, if you'll go that, we, when we do not have such a high level of technology, we do not able to see that, ek bar kaha jata tha ki when it is 31st December hota tha, tha we all are stick in front of the TV, yes or not? Something which is, I said that, highly excited, something new kind of presentation that we used to see. Now it becomes a general phenomena, we do not see what is happening on 31st December, yes or not? So earlier, just go back of all. The fair used to take place, लोग मेले में जाते थे, yes or not? And seeing some kind of this kind, something it is happening, yes? Different kind of games are there, लोग enjoy करते थे, अब लोग मेला में जाना नहीं चाहते हैं, yes or not? अब bore लगता, why? It becomes usual things. अब तो लोग water riders पे, क्या है, water parks में जाते हैं, better than this, लोग feel करते हैं, अब क्या लगता है, मेला bore जैसा लगता है, yes or not? So bore, and I said that, मेलघाट, विच आर द टू टाइगर रिजर्व्स?
महान राष्ट्र के लोग ऐसे ही होते हैं, तुरंत बोर हो जाते हैं. यस, महाराष्ट्र में बोर हो जाते हैं. दैट आई सेड दैट इन विच मेला में. सो विच टाइगर रिजर्व यू हैव सीन? बोर एंड मेलघाट. मेलाघाट नहीं है, बोर एंड मेलघाट. विच वन आई सेड? सो एंड दिस इज आई सेड दैट वेस्टर्न घाट. रिमेंबर दैट वेस्टर्न घाट ऑफ महाराष्ट्र. वेस्टर्न घाट ऑफ दिस इज वेस्टर्न घाट ऑफ महाराष्ट्र इज द होल वेस्टर्न घाट इज नोन एज सह्याद्री. एंड यहां पे टाइगर रिजर्व्स को बोला जाता है सह्याद्री टाइगर रिजर्व्स. विच वन? सो विच टाइगर रिजर्व इज दिस? सह्याद्री. अंडरस्टूड इट? सो विच आर द टाइगर रिजर्व्स? यस, टेल मी. नवे गांव में कितने जगह? पांच. कब था, कैसा कंडीशन? तड़ोबा अंधेरी. जस्ट मेक एन इमेजिनेशन एनिमेशन. तड़ोबा अंधेरी. एंड जो भी पढ़े जीएस में एनी सेक्शन यू रीड एनी काइंड ऑफ आई सेड दैट टर्म्स कम्स इमेजिनेशन. इफ यू आर वर्किंग ऑन इमेजिनेशन दिस एग्जामिनेशन इज नॉट हार्ड. एंड रिमेंबर करने के लिए भी इमेजिनेशन, स्ट्रांग इमेजिनेशन, इलॉजिकल इमेजिनेशन. थोड़ा हमने क्या बोला, नवे गांव पांच. कोई जाता है नया गांव में पांच जगह करने के लिए? होता तो नहीं, बट आई यू मेकिंग यू टू इमेजिन. सो इट इज एन इलॉजिकल. नवे गांव, पेंच, तड़ोबा अंधेरी. फिर हमने बोला महान राष्ट्र के लोग क्या हो जाते हैं? व्हाट हैपन? बोर मेला में जाकर. बोर एंड मेलघाट. अंडरस्टूड? एंड दिस इज सह्याद्री. इट इज किलर. आपको याद हो आई सेड दैट अभी हमने बताया था आंसी नेशनल पार्क. विच वन? लेकिन यहां पर बताया था काली रिवर क्रॉसेस. विच रिवर क्रॉसेस? ध्यान से, एक काली रिवर यहां पर है. दैट इज आई सेड दैट काली शारदा सरयू. बट वन काली रिवर इज दिस, इट इज काली नदी. इन कर्नाटका इट इज नॉट काली, इट इज काली नदी. इज इट क्लियर? और वहां पर देयर इज अ गुड अमाउंट ऑफ आई सेड दैट यहां पे काली नदी. कभी आपने सुना होगा कारवार डिस्ट्रिक्ट. हैव यू हर्ड अबाउट कारवार डिस्ट्रिक्ट? यस. एंड इंडिया का सबसे बड़ा K4 कैगा एटॉमिक पावर स्टेशन, K4 काली नदी, K4 कारवार. और यहीं पे वर्ल्ड का, ईस्टर्न हेमिस्फेयर का सबसे बड़ा पोर्ट बनने जा रहा, बन रहा है. एंड इट इज हैपनिंग सिंस लॉन्ग ईयर्स. इसका नाम है सी बर्ड प्रोजेक्ट. व्हाट इज इट दैट? इट इज हैपनिंग इन दिस रीजन. यहीं पर और यहीं पर क्या है? विच रिवर? और इसी पर आई सेड फॉरेस्ट रीजन में वेस्टर्न घाट के. दैट इज आई सेड दैट काली टाइगर रिजर्व. अच्छा, पहले कौन सा है? विच टाइगर रिजर्व? सो कर्नाटका में विच टाइगर रिजर्व यू हैव बीन एबल टू सी? काली. कैन यू रिमेंबर विच टाइगर रिजर्व? काली. अंडरस्टूड इट? एंड वन ऑफ द इंपॉर्टेंट पिक्स आपने कुछ सुना होगा आपने. यस सर, कुद्रमुख. विच इज द इंपॉर्टेंट पिक्स? कुद्रमुख. एंड कुद्रमुख पर ही आई सेड आयरन ओर रिजर्व. विच वन आई सेड दैट? और उसी की वजह से वहां पर आई सेड दैट इफ यू सीन आई सेड यहां पर एक तुंगा रिवर एंड देयर इज अ भद्रा रिवर. तुंग भद्रा. और यहीं पे कुद्रमुख है. अंडरस्टूड इट? और यहीं पर क्या देखेंगे आप? भद्रा रिवर के पास ही विश्वश्रेया स्टील प्लांट. और विश्वश्रेया स्टील प्लांट टेकिंग द वाटर फ्रॉम व्हाट? भद्रा रिवर. इज इट क्लियर? और यहीं पे विच पिक? कुद्रमुख. आयरन ओर. यदि वर्ल्ड इंडिया में देखा जाए तो विच इज द नंबर वन प्रोडक्शन वाइज? दिस रीजन, कुद्रमुख, बाबा बुदान रीजन. यस ना? एंड देन सेकेंड आप लोगों को दिखाया था सिमलीपाल, जहां पे आप देखेंगे बाबा बुदान जो था, गुरु महेशानी, बादाम पहाड़, मेगा सनी, जो सिमलीपाल है. तो अगेन आई एम मेकिंग यू टू रिमेंबर कि आप समझे कि ये भद्रा रिवर क्यों इंपॉर्टेंट है. इट इज एन हाईली इंपॉर्टेंट रीजन. यस आर नॉट? इंडस्ट्रियलाइजेशन. और इंडस्ट्रियलाइजेशन के वजह से क्या होने लगा? सो वाइल्ड लाइफ इट इज इन द प्रॉब्लम. सो यहां पे क्या डाला गया? वाइल्ड लाइफ टाइगर रिजर्व. एंड व्हाट इज द नेम? भद्रा टाइगर रिजर्व. विच टाइगर रिजर्व? विच टाइगर रिजर्व? भद्रा टाइगर रिजर्व. सो विच आई सेड दैट काली माँ कभी भी भद्र नहीं हो सकती. यस आर नॉट? सी इज ऑलवेज इन द एंग्री मूड. यस, काली माँ भद्र नहीं हो सकती. कैन यू रिमेंबर काली एंड भद्रा? देयर आफ्टर आई सेड दैट. यस,
नागरहोल पहले देख लेंगे यहाँ पे जो नाम पहले बोल लेंगे आई सेड ध्यान से नागरहोल याद है आप लोगों को बांदीपुर याद है ना बांदीपुर तो ध्यान से देखेंगे नागरहोल बिलगिरी ध्यान से रंगास्वामी बाद में याद रखिएगा क्या हमने बोला नागरहोल बिलगिरी बिलीगिरी है लेकिन मैं बोल रहा हूँ बिलगिरी अरे नगर में होल हुआ तो क्या हो गया बिल हो गया गिरने से नागर होल और ऐसा काम करोगे तो क्या मिलेगी बांदीपुर और ये बांदीपुर नेशनल पार्क के अंडर में ही है अगेन लिसन मी दिस इज इन बांदीपुर नेशनल पार्क बांदीपुर नेशनल पार्क में ही बांदीपुर टाइगर रिजर्व एंड विच वन बिलगिरी विच वन कैन यू रिमेंबर अगेन विच आर द नेम आई सेड दैट नगर में होल हुआ बिल में गिर गए अरे नगर में होल करोगे तुम गिर जाओगे कि नहीं उसी बिल में सो नागर होल बिल गिरी एंड देन आई सेड दैट ऐसा करने से क्या मिल गया आपको बंदी बांदीपुर अगेन आई सेड दैट काली भद्रा काली भद्रा कैन यू रिमेंबर काली भद्रा काली भद्रा काली माँ भद्र है नहीं नहीं है देयर आफ्टर आई सेड दैट व्हाट नगर होल क्या हमने बोला नगर में उन्होंने गुस्से में क्या कर दिया होल और उसमें सबको बिल में गिरा दिया और जो जो निकला अब कौन देख रहा है किसकी वजह से व्हाट कैन यू रिमेंबर कभी कभी क्या होता है ना बाय चांस आपसे अच्छा काम हो जाता है यू आर नॉट योर इंटेंशन इज नॉट टू डू दैट और लड़की क्या हो गई फ्लैट सो आई सेड दैट हमने क्या बोला ऊपर में क्या बोला था काली माँ भद्र नहीं है उन्होंने नगर में होल किया बिल में गिर गए सारे लड़का सोचा लोग तो काली माँ को देख नहीं पा रहे दे आर नॉट एबल टू सी किसको देखा लड़के को देखा ना तो कई बार आपने कॉमिक्स पढ़ा होगा इन द कॉमिक्स द पर्सन हैज नॉट इंटेंशन टू डू ही हिज इंटेंशन टू डू बैड बट अल्टीमेटली कन्वर्टिंग इन टू गुड तो ऐसे कॉमिक्स और ऐसे इंसिडेंट्स काफी अच्छे लगते होंगे आई सेड दैट हमने क्या बोला काली भद्रा एंड विच वन नागरहोल बिलगिरी अब याद रख सकते हैं बिलगिरी रंगास्वामी एंड बांदीपुर सो विच आर द टाइगर रिजर्व्स इन सो वी हैव रीच्ड टिल कर्नाटका एंड देन आई एम जस्ट रिवाइजिंग विच आर द टाइगर रिजर्व्स फर्स्ट पहले हमने क्या बोला था ध्यान से 1972 वी हैव एन आई सेड दैट वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट And on the basis of that, in the Tiger Reserve has been conceptualized in 1973. Thereafter, the population of tiger was keep on decreasing, and it has been said that there will be a tiger task force, and they have recommended. And thereafter, in 2005, what has been done? Amendment in the Wildlife Protection Act, and that is known as 2005. And वहाँ पर ही there is a formation of National Tiger Conservation Authority for the management. Yes, Anna? For the whole tiger reserves of India and it is coming under it is in a statutory body and it is coming under which one Wildlife Institute of India WIIA and we have been able to see that there are how many tiger reserves yes tell me 50 kaun kaun sa dekha humne Kaziranga sorry kahan the Raja ji Jim Corbett Amangarh Pilibhit Dudhwa Valmiki Palamu Baksa and then Sundarban then Pakke Kamlang Namdafa then I said that Kaziranga Nameri Orang Manas Dampa then Simlipal Sato Din active hona chahiye Satkoshia then we have seen Achna Kamar Sita Nadi Udanti Sita Nadi and kisko kon dekh raha tha Indravati Panna संजय बांधवगढ़ कान्हा पेंच सतपुड़ा इन द राजस्थान सरिस्का के पीछे कौन पड़ा है रणथंबोर रन करने के लिए कौन मुकुंद्रा देन इन द महाराष्ट्र आई सेड दैट हमने क्या बोला नवे गांव में पांच जगह नवे गांव पेंच तड़ोबा अंधेरी एंड देयर आफ्टर बोर एंड मेलघाट बोर एंड देन वी हैव सीन सह्याद्री Then coming to Karnataka, Kali, Bhadravati, Bhadra, Nagarhol, Biligiri Rangaswami and Bandipur. Yaad ho gaya? So only few left.
एंड हम लोग एक तेलंगाना का देख ले, कौवा, क्या हमने देखा, कावल, क्या हमने बोला, यस, एक कौवा था, इट वॉज नॉट ए स्टोरी, एक कौवा था वो तेल में गिर गया, तेल में क्या गिरा, तेलंगाना बोल रहा हूँ, अमर रहेगा या नहीं रहेगा, अरे जलता हुआ तेल में तो मर गया ना वो, हमारे यहाँ अमर सिंह है, ही इज अमर और नॉट, मुझे लगता है कि 365 डेज में 300 डेज मस्ट बी इनसाइड द हॉस्पिटल, सो उनको कई कई तरीके से बचा के लाया जाता है, तो आई सेड दैट कौवा तेल में गिर गया और क्या हो गया, वो वाला अमर हो गया, अंडरस्टूड, अमराबाद, विच आर द टू इन तेलंगाना, कौवल, अमराबाद, विच आर द टू टाइगर रिजर्व्स इन द तेलंगाना, क्योंकि उसके पीछे टाइगर दौड़ रहा था, यस और नॉट, जस्ट इमेजिन, टाइगर इज रनिंग बिहाइंड कौवा एंड ही हैज फॉलन इन व्हाट, तेल एंड अमराबाद, फिर उसको बाद वो क्या मिल गया, उसको फ्राई किया हुआ चिकन, सो कौवल अमराबाद, एंड दिस इज द फेमस, आई सेड दैट नागार्जुन सागर डैम है ऑन द कृष्णा रिवर, नागार्जुन सागर सी सेलम, विच टाइगर रिजर्व, आई सेड दैट नागार्जुन सागर श्री सेलम टाइगर रिजर्व ऑन विच रिवर, कृष्णा, यस ना, याद होगा, कृष्णा रिवर, अलमाटी, श्री सेलम, नागार्जुन सागर, इज इट क्लियर, सो आंध्रा, विच वन आई सेड दैट, तेलंगाना में विच वन यू सी, कौवल एंड देन व्हाट, यस यस, अनदर वी हैव सीन, यस, आंध्रा में विच वन, नागार्जुन सागर श्री सेलम, क्लियर, एंड वी हैव सीन लाइक आई सेड काली, भद्रा, नागरहोल, बिलीगिरी, रंगास्वामी एंड देन बांदीपुर, इज इट क्लियर, देयर आफ्टर मेरे साथ बोलेंगे सत्यमंगलम, मुदुमलाई, याद है मुदुमलाई, मुकुर्ति मुदुमलाई, सत्यमंगलम, मुदुमलाई, अन्नामलाई, कितने मलाई खाओगे, हमने बोला सत्यमंगलम, मुदुमलाई, अन्नामलाई एंड कलक्कड़ का हटा तो बोलो मुदुमुथराई, अरे मुंह को थूर दिया, यदि नॉर्थ इंडियन के स्टाइल में बोलोगे ना, लोग बोलते हैं ना, मारते हैं तो बोले थूर दो, क्या कर दो, मुदुमुथराई, मतलब मुंह को क्या कर दो, सो हमने क्या बोला, ध्यान से, विच आर द नेम आई सेड, सत्यमंगलम, मुदुमलाई, सत्यमंगलम, मुदुमलाई, अन्ना मलाई, सत्य है कि मधु और मलाई अन्ना के मुंह में डाला जाएगा, सत्यमंगलम, मुदुमलाई, अन्ना मलाई, सत्यमंगलम, मुदुमलाई, याद है ना, मुकुर्ति मुदुमलाई, एंड दिस इज आई सेड दैट व्हाट, अन्ना मलाई, कैन यू रिमेंबर, यस आर नॉट, और मुदुमलाई न्यूज में था, अंडरस्टूड इट, सो सत्यमंगलम, मुदुमलाई, और ध्यान रखा जाए तो जब भी टाइगर रिजर्व्स की बात करते हैं तो आसपास के दूसरे टाइगर रिजर्व्स को भी दे स्टार्टेड आई सेड दैट टॉकिंग अबाउट, क्लियर, एंड दिस इज नॉट ओनली, दिस वन इज इन द न्यूज, आई सेड दैट सत्यमंगलम, मुदुमलाई एंड अन्नामलाई, बट इट इज ऑल्सो वन इज न्यूज नियर बाई कन्याकुमारी, इट इज आई सेड दैट मुदु मथुराई, बाद में आप कलक्कड़ कर लेना, काला रंग का था, हमने क्या बोला, इन कन्याकुमारी विच टाइगर रिजर्व्स, कन्याकुमारी, कलक्कड़, मुदुमुथराई, विच वन आई सेड दैट, कन्याकुमारी एंड दिस टू आर इन द न्यूज, आई सेड दैट विच वन, मुदुमलाई एंड कलक्कड़, मुदुमुथराई, तो आप केवल कलक्कड़ हटा दो, मुदुमुथराई फिलहाल याद रखो, बाद में आप कर लेना, काला रंग का जो था उसको मुंह फोड़ दिया, आई सेड दैट विच आर, सत्य है क्या है कि मधु और मलाई डालते हैं, यस है ना, लोग मरते हैं तो उसके मुंह में क्या डालते हैं, दैट इज पुटिंग द सम काइंड ऑफ व्हाट, मधु एंड मलाई, आई कांट से हनी एंड देन सम काइंड ऑफ व्हाट सर्ट मलाई, हम इंग्लिश में तो बोल नहीं सकते, बाद में हनी सोचोगे क्या था, सो विच आर द टाइगर रिजर्व, सत्यमंगलम,
Mudumalai, Annamalai, and this is what? Mudumutrai. Clear? Or Periyar, aapko yaad hoga? Yaad hai na? Kerala mein? Yes? Or another thing, remember, mere saath bolenge Aliyar, Parambikulam, Ponnai. Ye saare ek hi hai. Aliyar River, Parambikulam, Ponnai. Jisne abhi kiya hoga, mapping mein maine bataya hoga. All are same. And this is the two rivers, one I said that, which one I said? Pahla tha, Mulla Periyar and Parambikulam. These two rivers are very much important for this year current affair. Parambikulam and which one? Suppose karo ki ye western ghat hai, or it is an Annamalai hills, and yahan pe Parambikulam. And Parambikulam river is going toward this. One side Tamil Nadu, one side Kerala. And again yahan pe dam. Fir again dam. Hundreds of dams on the Parambikulam itself. Understood? So, jo flood aaya hoga, to which river will become important? Parambikulam. Another I said that, which one? Parambikulam ko hi bolte hai. Aliyar or Ponnai. All are the same name. Aliyar, Ponnai, Parambikulam. Wo side mein ho gaya. Agla hai Mulla Periyar. Yes or not? Which one? And Mulla Periyar, this is also on the what I said, the same height. Lekin 1885 mein jaoge, so this is I said that one main river is Mullar, another river is Periyar. Or Mullar or Periyar pe kya kar diya gaya? Dam in 1885, and thereafter 1896 tak kaam ho gaya. And between Kerala and then Tamil Nadu and then Governor General of India. Aur uske pure water ko channelize kar diya gaya towards Coimbatore. All the water towards Coimbatore. Therefore, Kerala is putting problem. Yes or not? Ki sare pani us samay kiya gaya tha. And this is for 999 years lease. Yes or not? Chhod do phir to. So they want to what remove. They have said, Kerala government said so many times that this dam is under the what I said, the problem of earthquake. So several I said that seismic related engineers gone and they have said no, no problem. So though so many things he has said that, to isliye dhyan rakhiyega jo flood aaya tha, this in do water ke paas dams bahut sare hain, aur isi water ko kya karna tha, interstate water project ko dhyan rakhna tha. Yes or not? So during the flood management, to kaun se do yaad rakhenge, tell me. Parambikulam and Mulla Periyar, and these are the two tiger reserves also. Which are I said that? Parambikulam tiger reserve and Periyar tiger reserve. And in Kerala, which one? Periyar. So, dono ke liye maine bata diya, because why this tiger reserves are also important. Kyunki aap yadi jaoge nahi, if you'll ask, I said that in the history of this and case study of it, Kerala is saying that these two tiger reserves and other wildlife in the what? The problem of life, if there is something will happen, the lots of species will what? Biodiversity will be what? Loss. He is also putting the point. Lekin wo bol rahe hain ki ye tutega hi nahi. Yes or not? So which two rivers I said that, tell me? Parambikulam, Periyar. Is it clear? So we have finished with all 50 tiger reserves of India. So Telangana mein humne kya bola tha? Who is running? Tiger. Kiske piche? Kawal. Aur wo kis mein gir gaya? Tel mein. Fir uske baad Amrabad. Understood it? Kawal, Amrabad in Telangana. And then after we have seen Nagarjun Sagar Sri Salam in Andhra. Yes? So, we have finished with Tiger Reserves of India. Aur ek bar keval aap log dhyan se sunna, don't speak anyone. Humne kya dekha? Raja Ji, Jim Corbett, Amangarh, dekhte chalenge kahan kahan par hai. पीलीभीत अपने दिमाग में बोलते रहेंगे आप अपने, यू कैन से पीलीभीत, दुधवा, वाल्मीकि, देन वी हैव सीन पलामू, बक्सा, सुंदरबन, पक्के, कामलांग, नामदफा, देयर आफ्टर आई सेड दैट काजीरंगा, नामेरी, ओरांग, मानस, दाम्पा, देन वी हैव सीन यस सिमलीपाल, सतकोशिया, अचना कमर, सीता नदी, इंद्रावती, उदांती सीता नदी, जिन आप ऐसे ही याद रख सकते, अचना कमर, सीता नदी,
and then Indravati. Then Panna, Sanjay, Bandhavgarh, Kanha, Pench, Satpura. Then in Rajasthan, Sariska, Ranthambore, Mukundra. Then Navegaon, Pench, Tadoba Andheri, Bor, Melghat. Then we have seen, yes, Sahyadri. And then till Karnataka, kya dekha humne? Kali, Bhadra, Bhadra to hai nahi, Nagarhol, Biligiri, Dangaswami, Bandipur. Then we have seen Telangana, I said Kawal, Amrabad. And Nagarjun Sagar, Sri Selam. Then Tamil Nadu, Shatte Mangalam, Mudumalai, and then Annamalai. And Mudu, Muthurai. Understood? Kalakkalabad mein add karna. I said, कभी भी कुछ याद करने के लिए कुछ शब्दों को कम करा जाता है. Yes or not? Illogical content तो ऐड करना पड़ता है. बाद में आप जब कहने का मतलब है कि आपको याद है, मैं बोलूँगा मत याद करना कलकड़. क्यों सर? तो आप जल्दी याद कर लोगे. So, I said that Mudumuthurai, then we have seen Parambikulam and which one? Periyar. These are the tiger reserves and the role of NTCA and how it has been constructed we have seen. So, which is the number one state? I said that Karnataka, Uttarakhand, MP. And in the world, it is number one. Understood?